अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। तो जैसा कि आप देख सकते हैं आज हम आए हैं कराची की सबसे बड़ी बाइक मार्केट जो लगती है मदनी मॉल के बिल्कुल सामने की तरफ। ये रहा मदनी मॉल और ये रही बाइक मार्केट। रश आप खुद देख सकते हैं। अभी शाम के बज रहे हैं 4। ये बाइक मार्केट लगती है सुबह 12 बजे से लेकर शाम में बल्कि 8 बजे तक लगती है रात में। तो जिसे भी अपनी बाइक ख़रीदो फ़रोख्त करनी हो तो यहाँ पर आ सकते हैं मार्केट में। तो चलते हैं बाइक के रेट्स वगैरह लेते हैं। ये पूरी वीडियो चेक करें, लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। तो भाइयों ये देख सकते हैं हमें पहली बाइक मिली है 2019 का तीसरा महीना है। 2019 का तीसरा महीना है। बाइक अच्छी है कंडीशन वाइज। पीछे से आप देख सकते हैं ये बाइक डीलिंग कर रहे हैं। बाइक की ओरिजिनल नंबर प्लेट है। बाइक साफ़ कर रहे हैं। बाइक देख सकते हैं आप। तो भाई देख सकते हैं बाइक की कंडीशन बड़ी बेहतरीन है। इंडिकेटर सारी चीज़ें ओके कंडीशन पे है। साइड्स भी अच्छी है, टायर वगैरह अच्छे। इंजन इसका सील्ड है। सब कुछ सील्ड है भाईजान। सब कुछ सील्ड है। हाँ, ओके कंडीशन में। अच्छा हेड वगैरह ओके सब और कुछ ओके, सब कुछ। अच्छा और पेपर्स वगैरह का क्या सीन है? हाँ, पेपर्स वगैरह क्लियर? सब कुछ क्लियर है। अंडा पठान डिफाल्टर गाड़ी नहीं लाते हैं। अच्छा अंडा पठान डिफाल्टर गाड़ी नहीं लाते। सही है बाबा, हर चीज़ ओके है इसकी। अच्छा फाइनल रेट बता दें कितने में? फाइनल इसका 36,000। 36,000 भाई फाइनल 36,000 में छोड़ देंगे भाई। यहीं पर ही आते हैं, हर हफ्ते आते हैं, हर हफ्ते बाइक लाते हैं। ये यूनिक 2019 का तीसरा महीना है। तो जिससे भी चाहिए हो आके मिल सकते हैं बाइक मार्केट में इतवार को। बाइक एंड की साइड पर ही होते हैं यहीं पर। तो 36,000 फाइनल है। भाइयों ये देख सकते हैं 2018 का दूसरा महीना होंडा प्राइडर बाइक मिली है। कंडीशन वाइज अच्छी है। आप देख सकते हैं साइलेंसर वगैरह, इंजन वगैरह, टायर वगैरह ओके है। ये कितनी चली हुई है ये भी देख सकते हैं यहाँ पर। अच्छी बाइक है। जिससे थोड़ी सी हैवी बाइक जैसा चाहिए हो तो ये चेक कर सकता है। कंडीशन वाइज बड़ी बेहतरीन है। सारी चीज़ें ओके कंडीशन में। अच्छा इसकी लाइट्स वगैरह सब चीज़ें वर्किंग में? अच्छा इंजन और हेड वगैरह सब सील्ड है? सब सील्ड है। सही है। पेपर्स क्लियर है इसके? हर चीज़ क्लियर है। पेपर्स वगैरह सारी चीज़ें क्लियर है, देख सकते हैं आप लोग। तो फाइनल रेट क्या बोल रहे हैं भाई? इसके भाई 72 है। अगर किसी भाई को चाहिए होगा तो फाइनल 68 हो जाए। 68 तक फाइनल भाई छोड़ देंगे। वैसे 72 भाई बोल रहे थे। तो मोबाइल नंबर दोगे भाई? 0315 0315 28 28 41 41 85। 854। क्या नाम है? अहमद। अहमद भाई की ये होंडा प्राइडर बाइक है। तो जिसे भी चाहिए हो रब्ता कर सकता है। शुक्रिया। देख सकते हैं इसी बाइक की दूसरी बाइक मिली है। 2016 का छठा महीना है, बल्कि तीसरी बाइक मिली है वो भी उन्हीं की थी। तो 2016 का छठा महीना है। टंकी पे इस पर स्प्रे वगैरह किया हुआ है। बाकी कंडीशन वाइज इसकी अच्छी है। देख सकते हैं टायर वगैरह, इंजन, हेड वगैरह आप देख सकते हैं खुद क्या सीन है। तो ये चेक कर सकते हैं आप लोग। प्लेट वगैरह भी ओरिजिनल है इसकी, मतलब प्लेट चेंज नहीं की हुई, वरना लोग प्लेट चेंज करके लाते हैं यहाँ पर मैग्नेट प्लेट। तो बाकी बाइक की कंडीशन अच्छी है। तो भाई इसका क्या सीन है? हेड सील्ड है भाई, पाना भी नहीं टच किया। अच्छा पाना भी नहीं टच किया हुआ है। और पेपर्स वगैरह क्लियर है? पेपर हर चीज़ क्लियर है। पेपर क्लियर। अच्छा इसकी ओरिजिनल नंबर प्लेट है ये? ओरिजिनल नोट फॉर इशू है, आई नहीं है इस नंबर। अच्छा इस नंबर में आई नहीं है ये ओरिजिनल प्लेट। इसके क्या फ़ाइनल बोल रहे हैं? इसके फाइनल जो है 24 हो गए। 24 तक फाइनल हो जाएंगे। सही है, 24,000 तक इसके फ़ाइनल हो जाएंगे। तो जिसे ये पसंद आ रही है नंबर ये रहा, रब्ता कर सकते हैं। इस बाइक के साथ एक और बाइक मिली है। 2019 की बाइक है। 65,000 रुपये डिमांड है। देख सकते हैं आप कंडीशन देख सकते हो। होंडा बाइक है भाई, बहुत मजबूत और बहुत भारी बाइक है ये। और जिस तरह से इसकी कंडीशन लग रही है इस पर एक पाना भी नहीं लगा हुआ है। बाकी पूछ लेंगे, मसले वाली बात ही नहीं है। सारी चीज़ें ओके कंडीशन में इसकी। होंडा के जंप्स वगैरह हर चीज़ वीआईपी है। 2018 की ओरिजिनल नंबर प्लेट भी लगी हुई है इसकी। इसकी भी प्लेट चेंज नहीं हुई है, प्लेट इसकी ओरिजिनल है।
और गाड़ी की कंडीशन बेहतरीन है, आप खुद चेक कर सकते हैं। होंडा तो फिर भाई होंडा है, इंडिकेटर वगैरह भी अच्छे सही लगे हुए इसके ओरिजिनल। कंडीशन वाइज बहुत टाइट बाइक है। तो इसके बारे में बता, इसका क्या सीन है? 65,000 रुपये मांग रहे हैं। 65,000 रुपये इसके मांग रहे हैं। 62 लग गए लेकिन फाइनल 63 ही। अच्छा 62 लग गए, फाइनल भाई बोल रहे हैं 63,000 रुपये हैं इसके। अच्छा इसके पेपर वगैरह सारी चीज़ें ओके, सारी चीज़ें क्लियर, गाड़ी की हर चीज़ वर्किंग में और पेपर वगैरह भी क्लियर है। तो जिसे चाहिए हो ये नंबर ये रहा, रब्ता कर सकते हैं, नंबर शेयर कर देंगे एक और दफ़ा। हमें एक और यूनिक बाइक मिली है, 2012 मॉडल है, बाइक की कंडीशन अच्छी है। बाकी सील्ड वगैरह का पूछ लेंगे कि हेड सील्ड है, इंजन सील्ड है, और ये सारी जो भी चीज़ें है ये सब हम पूछ लेंगे बाइक से, जिस बाइक की बाइक है। बाकी जिस तरह से दिख रही है उस तरह से साफ़ सुथरी है बाइक, यानी लोग ले सकते हैं, चला सकते हैं भाई, अच्छी बाइक। कारपेटर 70 का ही लगा हुआ है जेन्यन, और सीट इसमें डाली हुई है नई, नंबर प्लेट इसमें दूसरी डाली हुई है। और आगे से आप चेक कर सकते हैं किस तरह की है बाइक, देख सकते हैं इसका हेड वगैरह चेक कर सकते हैं, हेड इंजन, कारपेटर में पैकिंग वगैरह। प्लेट इसमें दूसरी डाली हुई है, प्लेट इसमें दूसरी डाली हुई है, और बाइक अच्छी कंडीशन है। तो आए भाई से बात कर लेते हैं, बाइक के बारे में बता दो। पेपर 2012 मॉडल है जी, 23,000 रुपये डिमांड है। 23,000 रुपये डिमांड है, सही है। पेपर्स वगैरह इसके सारे क्लियर है, कंप्लीट है बिल्कुल, सब कुछ कंप्लीट है। अच्छा इसका इंजन और हेड सील्ड पे या फिर खुला हुआ है या कुछ काम? खुला हुआ इंजन सील्ड है, हेड खुला हुआ है, इंजन और चैम्बर वगैरह सील्ड पे है, सही है। तो 23,000 रुपये इसके फाइनल, 23,000 रुपये इसके फ़ाइनल रेट मांग रहे। तो आप देख सकते हैं हेड खुला हुआ है और इंजन बिल्कुल सील्ड पे, चैम्बर बिल्कुल सील्ड पे। तो इस बाइक की दूसरी भी बाइक है, तो आए दूसरी बाइक का रिव्यू लेते हैं, एक साथ नंबर ले लेंगे। देख सकते हैं इस बाइक के साथ एक और बाइक है, धूम बाइक है। धूम तो भाई मैकेनिक का मशवरा, धूम या हाई स्पीड पे ज़्यादा होता है, और रीसेल के लिए चाहिए तो यूनिक पे ज़्यादा होता है। धूम वैसे भारी बाइक है और अच्छी बाइक है। तो देख सकते हैं भाई ने मॉडल बताया है, और कंडीशन वाइज भी अच्छी है, साइलेंसर वगैरह सारी चीज़ें बैक से। इसके इंडिकेटर वगैरह वर्किंग में सारी चीज़ें जी सब चालू, सब वर्किंग में है, और टंकी टापे सारी चीज़ें ओरिजिनल पे है, और कंडीशन वाइज अच्छी है। देख सकते हैं इसका प्लग नहीं लगा हुआ है। बाकी बाइक आप चेक कर सकते हैं, इसका भी पूछ लेंगे इंजन वगैरह का, हेड वगैरह का क्या सीन है। मसले वाली बात ही नहीं है, भाई जानने वाले हैं तो सब बता देंगे। इसका क्या सीन है? कौन सी वाली भाई? ये धूम का। धूम हाँ 2015 मॉडल है, 2015 मॉडल है, 25,000 रुपये डिमांड है। 25,000 रुपये डिमांड है। इसका इंजन सील्ड, इंजन सील्ड है, हेड भी सील्ड है। इसका इंजन और हेड दोनों सील्ड है, और 25,000 रुपये इसके बाद कमी पेशी हो जाएगी जी, कमी पेशी हो जाएगी मिल के इंशाल्लाह। तो बाकी कंडीशन वाइज ये भी अच्छी बाइक है, जिसे चाहिए हो ये नंबर लिखा हुआ है, एंड में मोबाइल नंबर दे दूँगा तो रब्ता कर सकते हैं। भाई की तीसरी बाइक है, 2014 मॉडल है, सुपर स्टार बाइक है, 24,000 रुपये डिमांड है भाई बोल रहे हैं। तो देख सकते हैं इसका मीटर इसके पेपर्स वगैरह का पूछ लेंगे कि क्लियर है नहीं है, और क्या सीन है इस बाइक का। कंडीशन वाइज अच्छी है, इतनी ज़्यादा बुरी नहीं है, अच्छी है, ठीक ठीक है। तो चेक कर सकते हैं आप बाइक साइड से, वगैरह भी चेक कर सकते हैं। इंजन साफ़ है तो बाइक चलाने का मज़ा ही कुछ और है भाई। तो देख सकते हैं कंडीशन वाइज अच्छी है बाइक, आए भाई से पूछ लेंगे। तो फाइनल इसके क्या हो जाएंगे भाई? फाइनल एक ही दाम मिलेगी आपको, 22,500 की दे देंगे बिल्कुल फाइनल। 22,500 की दे। इसका इंजन और हेड का क्या? इंजन सील्ड है, हेड सिलेंडर खुला हुआ है, हेड सिलेंडर खुला हुआ है, इंजन चैम्बर इंजन सील्ड सील्ड है, है। सही है। पेपर्स वगैरह क्लियर है, पेपर वेपर सब कंप्लीट है। अच्छा इसकी नंबर प्लेट का क्या सीन है? ओरिजिनल है? ओरिजिनल नहीं है, सही ओरिजिनल नहीं है। अच्छा इसमें आई नहीं ओरिजिनल नंबर प्लेट, भाई ने फाइनल रेट बता दिए। तो आए भाई से नंबर ले लेते हैं और पूछ लेते हैं पता कहाँ पर है इनका शोरूम वगैरह और ये सारी चीज़ें। आ जाए ना भाई, शोरूम कहाँ पर है आपका? शोरूम है बड़े भाई, सदर अकबर रोड पे है, प्रीडी थाना है, प्रीडी थाने के सामने गली के अंदर। प्रीटी थाने के सामने, क्या किस नाम से? ये है अपना रशीद आर्ट। उसके नाम
रशीद ऑटोज़ के नाम से है। तो मोबाइल नंबर आप बता दें। मोबाइल नंबर लेना है आप 0314 0314 2104 2104 528 528। सही है। तो नाम क्या है आपका? आसान। हसान बाइक की ये 3-4 बाइकें हैं। तो जिसे भी चाहिए ये रहा बाइक का नंबर बता के रब्ता कर सकता है, तो आसानी हो जाएगी। और मोबाइल नंबर भी शेयर कर दिया है, तो जिसे चाहिए रब्ता जल्द से जल्द कर दे। शुक्रिया।